नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज फिर आपका इस नए वीडियो में। एंड आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव ज़रूर कर रहे होंगे। अभी दोस्तों ये जो बाइक है देखने में बहुत सुंदर है, बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा परफॉर्म करती है। आई एम फुल्ली सेटिस्फाइड, मेरे को कोई समस्या नहीं है। एक बहुत छोटी सी है, एक बड़ी मेजर है। पहले मेजर की बात कर लेते हैं। मेजर जो प्रॉब्लम है दोस्तों इसके अंदर वो है इसके टैप नॉइज़ की, जिसकी वजह से मैं भी परेशान हूँ जब से बाइक मैंने खरीदी है। एंड मेरे जैसे बहुत सारे भाई हैं वो भी परेशान हैं। तो फाइनली मैंने अभी एक लास्ट वीडियो टैपेड नॉइज़ के ऊपर अपलोड किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि क्या एक प्रोसेस है। अगर सिंपली टैपेड या रॉकर्स को सेट करके वो प्रॉब्लम नहीं रिजॉल्व हो पा रहा है, 2-3 बार आप सेट करवा चुके हैं उन चीज़ों को, फिर भी वो प्रॉब्लम अगेन एंड अगेन आ रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं। मैंने पूरा सब कुछ बताया था उस वीडियो में, उसका लिंक दे दूंगा मैं आपको। था कुछ नहीं यार, कस्टमर केयर की मेल आईडी पे मेल करिए, कस्टमर केयर पे कंप्लेन करिए और उनको बोलिए कि अगर टैपेड का इशू है आप मेरा हेड चेंज कर दीजिए। और रॉयल इनफील्ड सर्विस सेंटर्स में कई बाइक्स का ये हेड चेंज हुआ है। तो आज इस वीडियो में दोस्तों मैं वही सब आपको एक्सप्लेन करूंगा। स्टार्टिंग में इतना बता देता हूँ कि मेरी बाइक का हेड चेंज हो चुका है और करीब करीब 6 से 7 दिन हो गए मैं कंटिन्यूसली टेस्ट कर रहा हूँ इसको। होली से पहले, होली से 4 दिन पहले चेंज हुआ था। आज अगर डेट की बात करूं, आज 28 मार्च है एंड होली 26 मार्च की थी, तो लगभग 7-8 दिन हो गए हैं। तो ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, स्पेसिफिकली फॉर हंटर ओनर्स। तो आप लोग देखिएगा ज़रूर, और जिन भाई के पास हंटर है उनके पास शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। कोई भी ओपिनियन, क्वेश्चन, क्वेरी है, कमेंट बॉक्स में मैं जिंदा हूँ, आपके जवाब आपको ज़रूर मिलेंगे। इंस्टाग्राम पे @bikebone21 मैं अवेलेबल हूँ। अगर एक्स्ट्रा बातचीत करनी है, ज्ञान की, फालतू की, मॉडिफिकेशन की, कुछ भी, सो आई एम 100% फ्री फॉर ऑल ऑफ यू। कभी भी आइए, मैसेज करिए और बातचीत कर लेंगे अपन लोग। और ऐसा ही जेन्युइन इन्फॉर्मेटिव कंटेंट इन फ्यूचर बाइक से जुड़ा हुआ देखना चाहते हैं, ट्रैवल व्लॉग्स, मोटो व्लॉग्स, मॉडिफिकेशंस, तो अपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। एक बहुत शानदार सीरीज़ आने वाली है जिसका पहला पार्ट कल आ चुका है, रिस्टोरेशन अप्रीलिया SR 150 रेस। मेरे पास में अप्रीलिया है 6-7 साल पुरानी, उसको मैं रिस्टोर कर रहा हूँ। प्रॉपर एक नया लुक देंगे, एग्जॉस्ट, अलॉय व्हील्स, टायर्स, ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के लिए भी उसे हम ट्यून करेंगे। तो वो सीरीज़ कंटिन्यू होगी इस वीडियो के बाद में। तो आ जाते हैं दोस्तों मुद्दे की बात पे। पहली चीज़, रॉयल इनफील्ड लवर्स जितने भी हैं भाई, आप जेन्युइनली जो इतनी मोहब्बत करते हैं ना, कंपनी भी थोड़ा बहुत वो उसका पे ऑफ करती है। रीज़न बीइंग, जितना मॉडिफिकेशन इस बाइक के अंदर हो रखा है ना दोस्तों, उतना मॉडिफिकेशन किसी और बाइक के अंदर होता ना तो कभी वारंटी में कोई भी चीज़ चेंज नहीं होती, और इंजन से जुड़ी हुई चीज़ तो बिल्कुल चेंज नहीं होती। मैं एक्सपीरियंस के साथ बोल रहा हूँ दोस्तों। 2010 में मैंने स्प्लेंडर खरीदवाई थी, मेरे फादर साहब ने मुझे, तब से मैंने कैरियर स्टार्ट किया है। 2010 में स्प्लेंडर 11 में सुबी टूस्टर, उसके बाद में मैंने बुलेट भी रखी, उसके बाद में मैंने अपाचे 160 भी रखी, 180 भी रखी, अपाचे 200 भी रखी, निंजा भी रखी 300। तो एंड ऑफ द डे मैं यहीं पहुंचा हूं कंक्लूजन पे कि बिग थैंक्स टू रॉयल इनफील्ड एंड उनके जो भी ऑफिशियल्स हैं उन सभी को, चाहे वो किसी भी सर्विस सेंटर में हैं, चाहे वो किसी भी जगह पे हैं, सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। क्योंकि यार इतना फ्रीडम दे कोई कंपनी तो धन्यवाद देना बनता है एज ए कंज्यूमर। अभी बात कर लेते हैं चीज़ों की, क्या क्या मॉडिफिकेशंस है। वैसे सारी वीडियो अपलोडेड है ऑलरेडी। फ्यूल एक्स प्रो लगा हुआ है इसके अंदर, पूरा फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगा हुआ है इसके अंदर, परफॉर्मेंस एयर फिल्टर लगा हुआ है इसके अंदर, इरेडियम किट तो अभी बाकी है, और भी मैंने छोटे छोटे मॉड करवाए हुए हैं। तो फिर भी यार कंपनी अगर करके दे रही है ना तो अच्छा लगता है। तो वो चीज़ मेरे को काफ़ी इंप्रेसिव लगी। अब ये जो इसका हेड है ये चेंज हुआ, क्योंकि मैंने पहले सर्विस से पहले ही मैं चला गया था सर्विस सेंटर में। ये टैपेट आवाज़ कर रहे हैं इसके, क्या बदला है आपने? 2016 में मेरे पास बुलेट थी, अब भी उसमें भी टैपेट आवाज़ करते थे, इसमें भी कर रहे हैं। तो कि ठीक है सर। सो वो एक किट आती है 400 रुपये के लगभग, रबड़ वाली। जब हम ये टैपेट हेड को ओपन करते हैं तब वो उसमें लगती है, उन्होंने चेंज करी, हो गया। दोबारा मैं गया फर्स्ट सर्विस पे के बाद, मैं जी ऐसी ऐसी प्रॉब्लम है, फिर वही चीज़ हुई। फिर एक बार इसका ब्रेकडाउन हो गया था, तब उन्होंने वापस से वो चीज़ करी। तो मैं 3-4 बार ये जो किट वाली जो चीज़ें हैं ना 400 रुपये, ये डलवा चुका था। तो फिर मैंने कि नहीं, अब इसको सीरियसली रेज़ करना है। तो मैंने मेल वेल किया, उधर से रिवर्ट आया, मैं अपने नियरेस्ट सर्विस सेंटर में पहुंचा। पहुंचने के बाद उन्होंने बाइक को चलाया, उन्होंने स्टिल यही बोला कि यार हमारी तरफ से तो मेरे को नहीं लग रहा प्रॉब्लम है, क्योंकि इतना इसका नॉर्मली टैपेट आवाज़ करता है।
ये इंजन रिलायबल बहुत है बट रिफाइंड नहीं है, तो कि ये आवाज़ इतना इसका करता है। मैं चलिए जी करता है तो क्या कर सकते हैं हम, बट अपने को आवाज़ नहीं चाहिए। तो फिर फाइनली उन्होंने डिसाइड किया कि इसको हम चेंज करते हैं। हेड आया, चेंज कर दिया गया है। फाइनली चेंज करने में मेरा एक पैसे का कोई खर्चा नहीं हुआ, इवन जो सील जो होती है उसके पैसे भी मेरे को नहीं देने पड़े। पार्ट आया, बाइक में डल गया, काम अपना हो गया ज़बरदस्तली। अभी अगर बात करूं मैं फ़िलहाल कि आवाज़ कर रहे हैं टैपेट या नहीं कर रहे हैं, वो एक बार आप सुन लीजिए। तो ये मैं आपको आवाज़ सुना देता हूँ इसकी। अब ये जो आवाज़ है दोस्तों, ये हेड चेंज होने के बाद है, एंड स्टिल हल्की हल्की सी जो मीठी मीठी सी नॉइस है टैपेट की वो आ रही है। एक बार मैंने एग्जॉस्ट पे पैर रख लिया है, तो एग्जॉस्ट के ऊपर पैर रखने के बाद कुछ ऐसी आवाज़ आती है। मैं इधर से आपको एक बार सुनाता हूँ वापस से। तो इस तरीके की आवाज़ है दोस्तों अभी फ़िलहाल कुछ, जो कि पहले से काफ़ी कम मेरे को फ़ील हो रही है। पहले तो बहुत ज़्यादा टैपेट का आवाज़ आ रहा था, तो मेरे को वो चीज़ परेशान भी कर रही थी। सो फाइनली दोस्तों मेरी प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई है। अब मैंने दो प्रॉब्लम्स की बात की थी, एक मेजर जो कि टैपेट की है, दूसरा है बहुत माइनर सी। यहाँ पे हंटर के अंदर USB चार्जिंग दिया गया है फ़ोन के लिए, बट ये चार्ज नहीं करता यार। फ़ोन शो करता है कि आपका फ़ोन चार्ज हो रहा है, बट चार्ज नहीं करता ये। मैंने आईफोन में भी ट्राई किया है, मैंने एंड्रॉयड में भी ट्राई किया है, इवन मैंने एक नए फ़ोन में भी ट्राई किया कि कहीं मेरे फ़ोन में या डाटा केबल में कोई प्रॉब्लम हो। और मैंने बाइक स्टार्ट करके भी ये जैसे आइडलिंग पे बाइक को छोड़ दिया तब भी लगा के देखा, तब भी नहीं कर रहा है। तो मैंने सोचा था लेने से पहले जब ये बाइक ख़रीदी थी कि मेरे को चार्जर वार्जर कोई नहीं लगवाना पड़ेगा, बट अभी है तो है, क्या कर सकते हैं। सर्विस सेंटर में बोला, उन्होंने कहा यार भैया यार क्या आप भी छोटी छोटी चीज़ों का इशू बना रहे हो, एक बढ़िया सा फ़ोन होल्डर लगवा लो। तो अभी फाइनली मैं फ़ोन होल्डर इसमें जल्दी लगवा लूँगा, बट जो मेजर प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई है। सो आई एम वेरी हैप्पी। अगर आपकी हंटर में आ रही है ना, तो आप भी जल्दी से जाइए, मेल करिए, टोल फ्री कस्टमर केयर पे आप कंप्लेंट रेज करिए और आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आभार आपका। मैं मिलूँगा आपको कल शाम को 5 बजे ऐसे ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में, जो कि होपफुली अप्रिलिया के रिस्टोरेशन पार्ट 2 सीरीज़ होगा, सीरीज़ का वीडियो होगा। एंड तब तक आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरी, सुरक्षित रहिए, सेफ रहिए, हेलमेट पहनिए, अपनी लाइफ में कुछ प्रोडक्टिव करिए। इंस्टाग्राम पे वल्गैरिटी वाली रील्स देख के किसी का भला नहीं हुआ है और ना ही किसी का होगा। केवल बनाने वालों का होता है, देखने वालों का कुछ नहीं होता। वो केवल अपनी लाइफ का प्रीशियस टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं। एंड अपना चल रहा है 365 डेज़ 365 वीडियोज़ का चैलेंज, जो कि स्टार्ट किया था मैंने आई थिंक 9th ऑफ मार्च से, 9th ऑफ मार्च 2024, और चलेगा टिल 9th ऑफ मार्च 2025। थैंक यू सो मच फॉर लव एंड सपोर्ट। जय हिंद, जय भारत।